नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी दोस्तों की स्वागत है। दोस्तों, आज हम कोलकाता टू मुंबई नेशनल हाईवे का वीडियो आपको हम आज दिखा रहे हैं। नेशनल हाईवे NH 48 है, 6 लाइन रोड है। दोस्तों, इस रोड में चले तो बहुत सावधानी से चले, आराम से चले, क्योंकि अभी अभी कहीं कहीं रोड जो बचा हुआ है नेशनल हाईवे में वो तो बन के तैयार हो रही है। कंटिन्यू आपको कोलकाता तक तो नेशनल हाईवे मिल नहीं सकता है, कहीं 4 लाइन भी मिलेगा, कहीं कुछ भी मिलेगा। इसलिए इस रोड में चले तो सावधानी से चले। दोस्तों मेरा वीडियो को लाइक और कमेंट और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। नमस्कार दोस्तों। देखिए अभी यहाँ कुहासा है, बिरादरान मिल्लत इस्लामिया। मौसम अभी खराब चल रहा है तमिलनाडु का, इसीलिए रोड पर जितना सावधानी से चले उतना बेटर है। आगे बोलिए।